45,000 से ज्यादा लोग मारे गए टर्की और सीरिया में। बस 12 घंटे में 41 अर्थक्वेक हुए। पर ऐसा हुआ क्यों? अर्थ की जो आउटर लेयर है उसमें कई टेक्टोनिक प्लेट्स होती है। जब इन प्लेट्स में मूवमेंट होती है तो उसकी वजह से अर्थक्वेक होते हैं। टर्की और सीरिया के केस में भी ऐसा ही हुआ। ये रीजन 3 टेक्टोनिक प्लेट्स के बीच है, जिसका मतलब यहाँ अर्थक्वेक होने की संभावना ज्यादा है। आगे देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। एक्सपर्ट मानते हैं कि ये प्लेट्स यूरोप की तरफ मूव कर रही हैं, जिसकी वजह से अनातोलियन प्लेट वेस्ट की तरफ जा रही है और इन प्लेट की मूवमेंट की वजह से इस बाउंड्री या इस बाउंड्री पर प्रेशर बनता है। जब ये प्रेशर रिलीज होता है तो उसकी वजह से अर्थक्वेक हो जाता है। टर्की और सीरिया में इतने सारे लोग इसलिए मारे गए क्योंकि उधर की बिल्डिंग्स अर्थक्वेक प्रूफ नहीं थी और पॉपुलेशन भी ज्यादा थी।